खांसी, जुकाम या गले की खराश से परेशान? अब हर परेशानी का समाधान है आयुर्वेद के साथ श्री तुलसी कफ सिरप। इसमें है तुलसी, गिलोय, सौंफ, हल्दी, सोमलता, हंसपत्र, तालीस पत्र, मुलेठी, पान जड़, अजवाइन, कंठकारी, खत्मी सीड्स, अमरूद के पत्ते, यूकलिप्टस पत्ते, नफसादर, सुभाजी, खरेटी, उनाव और मग पीपल जैसे 20 से ज्यादा औषधि तत्व बिना केमिकल और प्रिजर्वेटिव्स के ये सिरप हर उम्र के लिए सुरक्षित है। तो खांसी और जुकाम को कहें अलविदा और अपनाएं श्री तुलसी कफ सिरप, स्वास्थ्य का सच्चा मित्र।